क्या आप भी अपने रेडमी के फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो, लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ-साथ ऑडियो रिकॉर्ड नहीं होता है? तो कैसे इस प्रॉब्लम को आप ठीक करोगे? चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं अपने रेडमी के फ़ोन में यहाँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेता हूँ और स्क्रीन रिकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ देख सकते हो हमारे फ़ोन में हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, अब इसको हम स्टॉप कर लेते हैं। स्टॉप करने के बाद हमने जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया इसको हम प्ले कर लेते हैं। अब दोस्तों ये इसको हम प्ले कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ देख सकते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग हमने किया लेकिन साथ ही साथ उसमें ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हुआ। तो इस प्रॉब्लम कैसे आप ठीक कर सकते हो? चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले क्या करना होगा आपको सबसे पहले आपको अपना यहाँ नीचे से डाउन कर लेना है और डाउन करने के बाद आपको अपने स्क्रीन रिकॉर्डर पे ऐसे टैप रखना है। जी हाँ सो टैप रखने के बाद उसे यहाँ देख सकते हो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। जी हाँ सो फिर क्या करना होगा आपको मैं बता देता हूँ। तो यहाँ आपको कॉर्नर में राइट साइड आपको देखने को मिल जाएगा एक छोटा सा सेटिंग का ऑप्शन। आपको यहाँ सेटिंग पे क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ सेटिंग पे क्लिक कर दे तो फिर यहाँ आपको साउंड सोर्स पे आपको क्लिक कर देना। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप यहाँ साउंड सोर्स पे क्लिक कर दे तो फिर यहाँ आपको देखने को मिलेगा म्यूट। जी हाँ दोस्तों, अगर दोस्तों यहाँ म्यूट पे सेलेक्ट रहेगा तो आप अपने फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करोगे लेकिन साथ ही साथ ऑडियो रिकॉर्ड नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, फिर यहाँ आपको दूसरा देखने को मिल जाएगा माइक। जी हाँ दोस्तों, अगर आप यहाँ माइक पे सेलेक्ट कर लेते हो तो आप अपने फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करोगे तो साथ ही साथ ऑडियो भी रिकॉर्ड होगा। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ मैंने माइक पे सेट कर लिया, आपको भी सेट कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, और फिर यहाँ से हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर लेते हैं। तो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, तो मैंने यहाँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया। यहाँ देख सकते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रहा है। इसको स्टॉप कर लेते हैं और इसको मैं प्ले कर लेता हूँ, जो अभी हमने स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया। रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया। जैसे दोस्तों आपने देख ही लिया कि हमने स्क्रीन रिकॉर्डिंग किया, उसके साथ ही साथ ऑडियो भी रिकॉर्ड हुआ। जी हाँ दोस्तों, तो इसी तरह दोस्तों आप भी अपने रेडमी के फ़ोन में साथ ही साथ ऑडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।